वर्तमान आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। तेरे सूचना अनुसार आज बढ़ तापमात्रा कमिब शीत जी उदयगिरी में 6 डिग्री छुईला पारद। तेबे एने आज संपूर्ण खबर जानिबा किंतु ता पूर्व वीडियो टी लाइक करी चैनल टी को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाई और ऊपर क्लिक करंतु जहा द्वारा जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल रे आपण सर्वप्रथम देखि पारिबे। तेबे चलंतु लेट नगरी खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे पाणीपाग विभागर सूचना अनुसार जी उदयगिरी रे 6 डिग्री छुईला पारद। गत मंगलवार कंधमाल जिला जी उदयगिरी रे सर्वनिम्न रात्रि तापमात्रा 6.5 डिग्री रेकर्ड होईछि। तेबे 10 डिग्री तले फुलबाणी 8.5 डिग्री सेल्सियस, केउझर 8.8 डिग्री सेल्सियस, कोरापुट 8.7 डिग्री सेल्सियस, दारिंगबाड़ी 9.5 डिग्री सेल्सियस, सुंदरगढ़ 9 डिग्री सेल्सियस, राउरकेला 9.6 डिग्री सेल्सियस, झारसुगुड़ा 9.2 डिग्री सेल्सियस एवं अनुगुल 9.6 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होईछि। तेबे भुवनेश्वर रे गत मंगलवार सकाळे तापमात्रा 13.8 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। स्वाभाविक ठारू 1.1 डिग्री कम थिला। तेबे उपकूल ओडिशा रे 12 रु 15, आभ्यंतरीण ओडिशा रे 10 रु 14 डिग्री सेल्सियस मध्य तापमात्रा रहुछि। तेबे आसंता 7 दिन जाए राज्य में पाग सुखिला रहिबो। गोटे दुईटी स्थान में कुहुड़ी देखा जाय पारे। मुख्यतः कलाहांडी, कंधमाल, सुंदरगढ़ एवं केन्दुझर रे कुहुड़ी देखा जाय पारे। तेबे आसंता 23 तारिख ठारू सामान्य तापमात्रा बढ़ी पारे बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। सेपटे पाणीपाग विशेषज्ञ कहिसंती आजिठु बढ़िबो तापमात्रा कमिबो शीत। आकाश निर्मल जोगु गत सप्ताह धरी ठंडा अनुभूत हेउथिला किंतु आजिठारू तापमात्रा बढ़िबार संभावना रहिछि। उपकूल, आभ्यंतरीण, उत्तर और पश्चिम भाग में शीत अनुभूत हेउछि। तेबे 20 तारिख में अर्थात आज उत्तर पश्चिम भाग में एक घूर्णिझड़ सृष्टि हेबो। प्रभाव में 22 रु 23 तारिख मध्य राज्य में वर्षा संभावना। आभ्यंतरीण समेत पश्चिम ओडिशा रे वर्षा होई पारे। एथिसह उपकूल जिलार केतेक स्थान में हालुका वर्षा मध्य होई पारे। गत मंगलवार राज्यर विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी देखा देइथिबा बेले अनेक स्थान में 10 डिग्री तले तापमात्रा रहिछि। जदि आपनको आम भिडियोटी भल लगी थाए ताहेले भिडियोटी को लाइक करी चैनल टी को सब्सक्राइब करी रखंतु जहा फल जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर अपडेट आपण आम चैनल रे प्रथमे देखि पारिबे। ब्यूरो रिपोर्ट बी न्यूज ओडिया।